नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल एवन स्टडी ऑफिशियल पर। आज हम डिस्कशन करेंगे कि एलडीसी हाई कोर्ट में कौन कौन से उम्मीदवार योग्य होंगे तथा किन किन दस्तावेजों की ज़रूरत होगी, क्योंकि आपका एग्ज़ाम हो चुका है तथा रिजल्ट आने ही वाला है। एलडीसी हाई कोर्ट के टाइपिंग टेस्ट के बाद आपके दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। उस समय आपके पास इन दस्तावेजों का होना अनिवार्य है। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। कट ऑफ क्वालिफाई करने के बाद आपको उच्च न्यायालय से कॉल लेटर मिल जाएगा कि आपको सभी विवरण प्रदान करें जिन्हें आपने डॉक्यूमेंट या जब आपने फॉर्म फिल किया था उस समय आपने जो भी दस्तावेज आपने साथ में संलग्न किए थे उन डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी, क्योंकि दोस्तों उनकी वेरिफिकेशन होगी। उन्हीं के आधार पर जो व्यक्ति अयोग्य होंगे उन्हें निकाल दिया जाएगा। वो डॉक्यूमेंट आपके पास क्या क्या है, जैसे मार्कशीट होनी चाहिए, बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, मूल निवास सर्टिफिकेट होना चाहिए, एनी डिग्री होनी चाहिए जिन्हें आपने अप्लाई की थी, और एंड अदर आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट जो आपने उस समय अप्लाई किए थे। राजस्थान उच्च न्यायालय क्लर्क पात्रता नियुक्ति के लिए अयोग्यता के आधार। ऐसी कुछ परिस्थिति है जिनके तहत एक उम्मीदवार को राजस्थान उच्च न्यायालय में क्लर्क के रूप में नियुक्त होने के लिए अयोग्य ठहराया जा सकता है। नियुक्ति के लिए अयोग्यता के आधार: एक उम्मीदवार के एक से अधिक जीवित पति या पत्नी नहीं होने चाहिए। एक महिला उम्मीदवार को जो एक विवाहित व्यक्ति की पत्नी है उसकी पत्नी जीवित है। यदि कोई उम्मीदवार विवाह के समय दहेज स्वीकार करता है, ऐसे उम्मीदवार के दो या दो से अधिक जीवित या गैर विकलांग बच्चे हैं तो वे अयोग्य ठहराए जा सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। सब्सक्राइब प्लीज।